सो ये दोस्तों आज आपके लिए मैं यूजफुल ट्रिक लाया हूँ। आज आपको बताऊंगा अपनी वीडियो में वायरल साउंड इफेक्ट कहाँ से लगाए। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्रोम पे आना है। क्रोम पे आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है mystand.com। आपको ऊपरली वेबसाइट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कितने सारे ऑप्शन दिख जाएंगे, जैसे कि ये यहाँ पे आप कोई से भी यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि ये रहा, यहाँ पे कोई से भी आप कॉपी करके डाउनलोड कर सकते हो। गाइस मैं आपके लिए ऐसे ट्रिक लाता रहता हूँ। गाइस चैनल को कर लो सब्सक्राइब। ओके गाइस, मिलते हैं, बाय बाय।